अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद करता हूँ बिल्कुल खैर वाफियत से होंगे। सो व्यूअर्स, आज आपके लिए लेके आए हैं हम सनशाइन कंपनी की जदीद तरीन और ताकतवर LS2 हीटिंग मशीन। ये छोटा सा हीटर साइज में तो मिनी है, मगर काम के लिहाज से एक प्रोफेशनल लेवल का है। खास तौर पर ये आपके मदरबोर्ड के हसास कंपोनेंट्स को भी महफूज रखती है। इसके अलावा मदरबोर्ड के फेसशीट आईसी की ग्लू को भी रिमूव कर देती है। इसमें मौजूद फास्ट हीटिंग टेक्नोलॉजी की मदद से आपका काम ना सिर्फ तेज बल्कि महफूज भी होता है। टेम्परेचर को आप आसानी कंट्रोल भी कर सकते हैं। सो इसी वीडियो में आपको इसकी अनबॉक्सिंग एंड इसका यूजेज बताया जाएगा। अगर आप अपनी रिपेयरिंग को निफासत और प्रोफेशनलिटी के साथ करना चाहते हैं तो LS2 मिनी हीटिंग मशीन आपके लिए सबसे पहला इंतखाब है।